हेलो फ्रेंड्स, आई एम दीक्षांत सौर्या और आप देख रहे हैं सोलर लैंप की अनबॉक्सिंग। देख सकते हैं कि सोलर लैंप रैप्ड है। साइड व्यू देख सकते हैं, साइड से कैसा है। फिर बहुत सारे पॉलीथीन से रैप किया हुआ है। बाहर से ग्रीन कलर का देखिए कितना सारा रैप्ड है, इतने कितने सारे पॉलीथीन रखे हुए हैं। ये बॉल वाले हैं जिससे ये प्रोटेक्ट रहेंगे, क्योंकि अंदर तो देखते हैं कैसा प्रोडक्ट है। देखने में तो बहुत छोटा लग रहा है। बाहर दिख रहा है कि सोलर लैंप का है, गोल्डन कलर का है ये। देखते हैं लैंप का कलर गोल्डन ही दिया या फिर कौन सा। मैंने तो यही ऑर्डर किया था, और बता दूं मैंने इसे फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया है। आई एम लिटिल बिट स्केयर्ड। लेट्स ओपन इट एंड वी कैन सी दैट इट्स सोलर लाइट। ऊपर में दिख रहा है ये सोलर सोलर से चार्ज होने के लिए सन। और ये लिखा तो हुआ था कि सन या फिर किसी भी लाइट से चार्ज हो सकता है। ये देखिए खोलने का ऐसा है। अभी अभी फ्लिपकार्ट से मैंने ये ऑर्डर किया, ये अभी चार्ज नहीं है इसलिए लाइट नहीं दे रहा है। आप इसको देख सकते हैं, ऐसे ये बहुत छोटा है। यहाँ पे इंडिकेटर दिख रहा था आपको, रेड कलर का। रेड लाइट जलता है, ये स्विच है नीचे जो टॉर्च जो होता है उसको जलाने के लिए। पकड़ने के लिए तो बहुत अच्छा दिया हुआ है, लेकिन लाइट मैंने इसे चार्ज किया था, जला के देखा। देखिए इसकी तो बहुत बहुत कम ही लाइट दिख रही थी। चलिए देखते हैं चार्ज करने का लाइट कितना है। और ये देखिए लाइट तो है बट सेटिस्फैक्टरी नहीं है उतना। जैसा चाहे आप इसे रख सकते हैं इसको। इसे तो बहुत ही छोटा है, देख सकते हैं मेरे हैंड इतना ही, हैंड के साइज में है। हैंड में आराम से ग्रिप हो सकता है, ये इतना छोटा है। वहाँ पे देखिए ये लाइट है पीछे, जस्ट इसके नीचे रहता है ये लाइट। और यही है जहाँ जिधर से आप चार्ज कर सकते हैं इसको, सन से या फिर किसी लाइट से। और यहाँ पे देख रहे हैं यूएसबी कनेक्ट कर सकते हैं, इससे मोबाइल चार्ज कर सकते हैं। पर पर मैंने इसे चार्ज करके देखा, चार्ज नहीं होता, बस एक बार फ्लक्चुएट होता है। लाइट जब लगाओ तो चार्जर मैंने जब इसे लगाया तो प्लग इन किया इसमें यूएसबी, और इसे मोबाइल कनेक्ट किया तो एकदम बस फ्लक्चुएट किया। और ये देख सकते हैं इधर चार्ज कर सकते हैं इसको। ये लाइट इंडिकेटर है कि चार्ज हो रहा है या फिर नहीं। और और तो इस पर कुछ नहीं है। गोल्डन कलर का है। फाइनली वी गॉट इन गोल्डन। आई एम थैंकफुल ऑफ फ्लिपकार्ट। मैं इसे रोटेट करके दिखा देता हूँ। ऐसे ही है, कुछ ज़्यादा तो इसमें है नहीं। यूएसबी भी सही से काम नहीं कर रहा। सोलर मैंने चार्ज करके देखा, वो भी नहीं हुआ था। लाइट उतना भी अच्छा नहीं है, बहुत कम लाइट देता है, लेकिन आप देख सकते हैं कूल लुक लगता है इसको। बहुत ही छोटा पोर्टेबल है। पढ़ना चाहते हैं कुछ तो छोटा सा तो यहाँ पे रख अपने साथ रख सकते हैं हम। पीछे टॉर्च भी है, काम का अच्छा है। और इसे मैंने तो परचेज किया है 220 प्लस डिलीवरी चार्ज मुझे देने पड़े हैं, 60 रुपीज़। तो टोटल 285 लमसम। मैं तो यही कहूँगा कि जिसको लेना है
जैसे छोटे यूज़ के लिए चाहिए, जैसे कि कभी कुछ छोटे मोटे काम करने के लिए, आप बस बेड पे ऐसे ही रख कर कभी मन किया पढ़ने के लिए तो आप इसे ले सकते हैं। बट मैं ये ऐसे और नहीं कर सकता। इसका एक और चीज़, बिल्ड क्वालिटी इतनी भी अच्छी नहीं है। देखते हैं तो ये प्लास्टिक का ही है, प्लास्टिक का बना हुआ है। कब टूट जाए, एक बार भी गिरेगा तो पक्का टूट सकता है। और आप इसको उल्टा भी ऐसे रख सकते हैं जैसे चाहे। देखने में तो ये कूल लुक लगता है, लेकिन मैं कह सकता हूँ इसका लाइट भी अच्छे दिख रहे हैं। अंदर एलईडी है एंड बैक साइड इधर से आप इसको रखते हैं, उधर ये लाइट है, टॉर्च टॉर्च लेकिन टॉर्च ठीक है, इसकी लाइट उतनी भी कम नहीं है। बट दैट इमरजेंसी लाइट, उसकी लाइट मुझे बहुत कम लगी। जैसे जैसे होल्ड करने को जो दिया गया है वो भी बहुत इनोवेटिव लगता है। और जो भी है बस यही है, जिसको भी लेने का मन है ले सकता है। आप इसे फ्लिपकार्ट, अमेज़ॉन जहाँ से परचेज़ करना चाहते कर सकते हैं। मैंने तो इसे फ्लिपकार्ट से परचेज़ किया है क्योंकि मुझे कम अमाउंट में मिला है, कम प्राइस में, सॉरी। और यूएसबी इधर आप लगा सकते हैं, यूएसबी से चार्ज कर सकते हैं। सो थैंक यू फ्रेंड्स फॉर वाचिंग। प्लीज़ लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब एंड शेयर प्लीज़।